तो गाइस कैसे हो आप? सब बारे में बात करेंगे बीबीएल के 31st मैच की, जो खेला जाएगा होबार्ट हरिकेन्स वर्सेस मेलबर्न स्टार। होबार्ट हरिकेन्स और मेलबर्न स्टार इस सीज़न में पहले ही आमना सामना कर चुके हैं, जिसमें होबार्ट हरिकेन्स ने 6 विकेट से कामयाबी हासिल की और मेलबर्न स्टार को शिकस्त का सामना करना पड़ा। होबार्ट हरिकेन्स का आपको पता होगा कि पॉइंट टॉप ऑफ द पॉइंट टेबल है और बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस दे रही है सीज़न में, और बहुत ही इस सीज़न को विन करने के लिए फेवरेट करार दी चुकी है होबार्ट हरिकेन्स ने। बैटिंग रेट भी होबार्ट हरिकेन्स का ज़्यादा है इंटरनेशनल लेवल पर भी देखा जाए तो। गाइस होबार्ट हरिकेन्स के चांसेस इसलिए ज़्यादा हैं क्योंकि बैटिंग बॉलिंग और फील्डिंग डिपार्टमेंट में 100% दिया है प्लेयर्स ने। और कैप्टन, ये सारा क्रेडिट कैप्टन को जाता है और कोच को जाता है, जिन्होंने मतलब प्लेयर्स को मोटिवेट किया मैचेस के लिए। और आज के मैच की बात की जाए तो मेलबर्न स्टार अपने होम ग्राउंड में मैच खेलेगी, लेकिन दूसरी तरफ देखा जाए तो होबार्ट हरिकेन्स इन फॉर्म पोजीशन में है, और चाहे वो अपने होम ग्राउंड पे हो या आउट ऑफ होम ग्राउंड हो, तो वो अपनी 100% देती है। तो क्रिकेट एक्सपर्ट रिव्यूज़ और मैच प्रेडिक्शन यही कहती है कि आज का मैच होबार्ट हरिकेन्स विन कर जाएगी, और होबार्ट हरिकेन्स के चांसेस ब्लाइंडली बहुत ज़्यादा हैं। आप प्रीवियस मैचेस हिस्ट्री को उठा लें या इस सीज़न के मैचेस हिस्ट्री को उठा लें, तो आपका रिकॉर्ड आपके सामने है बड़ा कि कौन सी टीम मैच विन कर सकती है। पिच रिपोर्ट को देखा जाए तो पिच भी बॉल बैटिंग के लिए साजगार है, और जो भी टीम टॉस विन करेगी वो बैटिंग को प्रेफर करेगी। तो होबार्ट हरिकेन्स के प्लेयर कॉन्फिडेंट हैं। दूसरी तरफ मेलबर्न स्टार भी कोई बुरी परफॉर्मेंस नहीं दी, अच्छी परफॉर्मेंस का मुजाहरा किया है सीज़न में। और मेलबर्न के जो सपोर्टर्स होंगे वो तो यही कहेंगे कि मेलबर्न विन करे, और होबार्ट के सपोर्टर्स फैंस यही कहेंगे होबार्ट विन करे। लेकिन हमारी प्रडिक्शन होबार्ट के साथ है, और क्योंकि होबार्ट के चांसेस बहुत ज़्यादा है मैच विन करने के। गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा इसको, ताकि हर आने वाली मैचेस की आपको अपडेट मिल सके। और इस चैनल पे आप हर आने वाले न्यू इवेंट्स को की प्रडिक्शन, हर सीरीज मैचेस की सीरीज़ की प्रडिक्शन मिल सकती है। और इसके अलावा आपको ड्रीम 11 प्रडिक्शन और पिच प्रडिक्शन भी इस चैनल पे आपको हर आने वाले मैचेस की मिलेगी। तो गाइस थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो।